फ्रंटेक ब्रांड का वॉर मशीन कैबिनेट इस्तेमाल कर रहे हैं, जिसमें आपको प्री इंस्टॉल 4 RGB फैंस देखने को मिल जाते हैं। 3 फैंस आपको इस कैबिनेट के फ्रंट साइड देखने को मिलता है, एक फैन इस कैबिनेट के बैक साइड देखने को मिलता है। साइड में आपको ट्रांसपेरेंट ग्लास देखने को मिलता है। बिल्ड क्वालिटी काफी बेहतरीन है। मिड टावर कैबिनेट है, काफी लाइट वेट है। ये कैबिनेट व्हाइट और ब्लैक दोनों कलर कॉम्बिनेशन में आता है। इस कैबिनेट के टॉप साइड में आपको USB 3.0 का सपोर्ट, USB 2.0 का सपोर्ट, एक पावर बटन और एक रीस्टार्ट बटन देखने को मिल जाता है। साथ ही बॉटम में PSU का एक अलग से सेक्शन देखने को मिल जाता है। बिल्ड क्वालिटी, एयर वेंटिलेशन काफी बेहतरीन है। बात करूं इस कैबिनेट के इंडिविजुअल प्राइसिंग की, तो ये कैबिनेट 2400 रुपए के आसपास ऑनलाइन या ऑफलाइन इजीली अवेलेबल हो जाएगा।